गाइस, तो आज मैं अपने घर में पॉपकॉर्न बना रही हूँ। देख सकते हैं कि मैंने सबसे पहले कुकर चढ़ाया, कुकर के अंदर ऑयल गरम किया। ऑयल गरम होते ही फिर पॉपकॉर्न के दाने डाल रही हूँ। फिर इसके बाद नमक डालूंगी, फिर इसको मिक्स करूंगी। मिक्स करके 2-3 मिनट ऑयल में भूजूंगी। फ्रेंड, मेरे पॉपकॉर्न के दाने 2-3 मिनट के लिए ऑयल में भून चुके हैं। अब इसको मैं ढक के पॉपकॉर्न होने तक इसको देख सकते हैं फ्रेंड। देखिए मेरा होने लगा है, इसको ढक दे रही हूँ। देख सकते हैं फ्रेंड, मेरा पॉपकॉर्न सारा दाना फूट चुका है और पॉपकॉर्न बन गया है। देखिए फ्रेंड, कैसे उछल उछल के बाहर आ रहा है मेरा पॉपकॉर्न का दाना। और देखिए फ्रेंड, मैं अब निकाल के दिखाती हूँ आपको। देखिए फ्रेंड, इधर मैं निकालती हूँ, आपको दिखाती हूँ। तो देखिए मेरा फ्रेंड, पॉपकॉर्न के दाने कैसे बने हैं। ये देखिए फ्रेंड,